अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। मैं हूँ इरम फैसल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इरम पैराडाइज इन स्पेन। उम्मीद करती हूँ सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त जो ऑयल की एक रेसिपी कह लें या ऑयल बनाना कह लें, तो उसको शेयर करने जा रही हूँ। आई होप सो आपके लिए बहुत काम आएगा इन सर्दियों में। ख़ास तौर पे ये कफ और कोल्ड और फ्लू के लिए बहुत अच्छा है। ख़ास तौर पे बॉडी पेन के लिए ये बहुत अच्छा है। अगर बॉडी जिस्म में कहीं पे भी दर्द हो, इसका मसाज बहुत अच्छा रहता है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि इसको इस्तेमाल करने के बाद आपको कैसा लगा था। बच्चों के लिए ये बहुत अच्छा है, बड़ों के लिए बहुत अच्छा है। तो ख़ास तौर पे सर्दियों के सीज़न में ये बहुत यूज़फुल है। तो आइए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना कैसे है। अब जो सबसे पहले मैं चूल्हा ऑन कर लेती हूँ। ये मैं बिल्कुल इसको स्लो हीट पे बना रही हूँ। इसको स्लो हीट पे बनाना है आपने। तो इसके लिए मुझे तेल चाहिए, वो है ऑलिव ऑयल। इसमें मैं ऑलिव ऑयल यूज़ करूँगी। ये ऑलिव ऑयल लिया तकरीबन मैंने 200 ग्राम के करीब ऑलिव ऑयल लिया है। आपके पास अगर नहीं है तो आप इसमें सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें मैं देसी घी ऐड करूँगी, तकरीबन 50 ग्राम देसी घी इसके अंदर जाएगा। ये 3 बड़े चम्मच मैंने भर के, खाने के चम्मच मैंने भर के लिया है। तो 3 चम्मच मैं इसके अंदर देसी घी की ऐड करूँगी। तो अब इसको गर्म कर लेंगे। अब इसके अंदर तकरीबन 50 ग्राम के करीब मैं गंदम के दाने डाल दूँगी और अदरक ऐड करूँगी, तकरीबन 2 इंच का टुकड़ा। ये मैंने बारीक बारीक काट लिया था। बारीक काट के इसको ऐड करें। उसके बाद इसमें एलोवेरा, फ्रेश एलोवेरा ऐड करें। तकरीबन 2 चम्मच फ्रेश एलोवेरा इसके अंदर जाएगा। मैं 2 मलाठी की स्टिक्स इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। ये हींग डाली है मैंने इसके अंदर 1 टेबलस्पून के करीब, और इसमें 1 टेबलस्पून ही मैंने जो है kolonji डाली है। अब इसको बिल्कुल स्लो हीट पे बनाना है। ये देखिए मैंने चूल्हे की ये बिल्कुल स्लो कर दी है इसकी फ्लेम। अब इसको मैं कवर करके तकरीबन आधे घंटे के लिए छोड़ दूँगी। तो ये आधे घंटे बाद ये कुछ इस कंडीशन में है। ये देखिए कलर भी चेंज हो चुका है हर चीज़ का। तो ये मैंने अब इसको तकरीबन 1 रात के लिए यानी ओवरनाइट इसको इसी तरह से मैं छोड़ दूँगी और उसके बाद जो है मैं इसको निकालूँगी। इसका मसाज से बहुत फ़र्क पड़ता है, आप इसको यूज़ कीजिएगा। ये बॉडी पेन के लिए ये बहुत ही बेस्ट रेमेडी है, आप इसको ज़रूर यूज़ कीजिएगा। तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको कि ये कैसे लगा था। ओके जी, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।